नमस्कार साथियों, आप एक बार फिर आपका स्वागत है मेरे चैनल से केवल सिंह मशीन पे। और मैं आपको उषा का और ओल्ड मॉडल का डेमोन्स्ट्रेशन दिखाऊंगा, जिसमें कि आपका जो इसमें अटैचमेंट आते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल पीको का, सेकंड बटन होल के लिए, काज बनाने के लिए। थर्ड इसमें अटैचमेंट आता है हेमिंग करने के लिए, तुरपाई करने के लिए मशीन से। इसमें बेसिक चीज़ मैं आपको बताता हूँ। मशीन में एक पैटर्न दे रखा है सिलेक्टर का, दूसरा है लेंथ का। इसमें ए से लेकर जी पैटर्न तक पैटर्न दे रखे हैं। ऊपर भी अलग है, नीचे भी अलग डिज़ाइन है। इसमें आपको डिसाइड करना है कि आपको ऊपर वाले डिज़ाइन चलाने हैं या नीचे वाले। तो सबसे पहले इसमें आप डिज़ाइन सेलेक्ट करेंगे। जैसे सपोज आपने एग्जांपल के लिए डी सेलेक्ट करा, ऊपर वाला ब्लैक वाला, तो सबसे पहले सिलेक्टर पैटर्न में डी रखेंगे। और जैसे जिगजैग स्टिचिंग वाला है, तो इसके लिए आपको नॉर्मल लेंथ 2 पे रखनी पड़ेगी। 2 से कम करेंगे और पास स्टिच हो जाएगा, 2 से आगे करेंगे तो और बड़ा होता रहेगा स्टिच। इसके लिए आपको जैसे नीचे डी वाला देख रहे हैं रेड कलर का, इस पैटर्न के लिए आपको एसएस जो है, अब ऐसे मूव करेंगे एसएस पे तो नीचे वाला डिज़ाइन आएगा। इसी तरह सब में ये आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें नॉर्मल जिगजैग फुट लगा हुआ है। इसी का मैं आपको हिडन फीचर बता देता हूँ जो जनरली यूज़ होते हैं, आपको पता नहीं होता। तो इसमें सिलेक्टर पहले सी करेंगे, लेंथ रहेंगे 2 पे, ये चलाएंगे तो इसमें नॉर्मल जिगजैग आएगा। इस तरह से इसी में एक हिडन फीचर होता है। हिडन फीचर के लिए सिलेक्टर सी पे रखना है आपको। लेंथ रखेंगे 0 से 1 के बीच में। ये देखिए, ये देखिए, ये शॉर्ट स्टिच आ जाएगा। जैसे हमने नॉर्मल जिगजैग चलाया था 2 पे, तो ये आ रहा है। इसको हम 0 से 1 के बीच में रखेंगे। इस तरह का कढ़ाई वाला स्टिच जिसे बोलते हैं, शॉर्ट स्टिच आ जाएगा। तो फिर इसमें नेक्स्ट आपको ये रफू करके दिखाऊंगा। जैसे ये कटा हुआ है, रफू के लिए इसमें सिलेक्टर रहेगा डी पे, लेंथ वही सेम 0 to 1। कटिंग वाले पॉइंट को जिगजैग के सेंटर में रखना है। सिलेक्टर में डी रहेगा, लेंथ रहेगी 0 to 1 के बीच में। ये देखें रफू हो गया। नेक्स्ट मैं आपको बताऊंगा पैटर्न जी का। इसके लिए सिलेक्टर में जी आएगा, और लेंथ में आप रखेंगे एसएस। ये ओवरकास्टिंग के लिए काम आती है, जिसे आप ओवरलॉक बोलते हैं। ओवरलॉक के लिए किनारे पे हम ओवरलॉक करेंगे। यहाँ पे जिगजैग के सेंटर में हाफ फुट पे रखना है। ये देखिए, कोई भी आप डबल कपड़ा इसमें रखेंगे, ओवरकास्ट हो जाएगा दोनों साइड से डबल धागे से। नेक्स्ट इसमें हम काज बना के दिखाएंगे, काज किस तरह बनता है। काज के लिए इसमें 4 स्टेप दे रखे हैं, ध्यान से देखेंगे आप तो। एक काज की चारों लाइन कवर करने के लिए इसमें टोटल 4 स्टेप है। जैसे कि आप देख रहे हैं ब्लू पैटर्न है, तो इसी में आपको
ब्लू रखना पड़ेगा 0 से 1 के बीच में। नंबर 1 स्टेप चलाएंगे इसमें। नंबर 1 उतना चलाना जितना आपको कांच की लंबाई चाहिए, या फिर पहले आप मार्क कर लें। एंड में लॉक करने के लिए नंबर 2 करना है, जो कि नीचे से लॉक कर देगा। ये देखिए 2 पैटर्न आ जाएगा। एक दो और चलाने के बाद इसमें 3rd पैटर्न रखेंगे। 3rd यहीं से रिवर्स जाएगा ऑटोमेटिक। तो वहीं रोकना जहाँ से आपने स्टार्ट किया था, थोड़ा देखना पड़ता है इसमें। फिर 4th ऊपर से लॉक कर देगा इसमें। एक दो बार स्टिच करना है। ये लॉक हो गया। ये देखिए काज बन गया। नेक्स्ट इसमें हम बताएंगे आपको तुरपाई करने के लिए हेमिंग का ये ब्लैक हेमिंग गाइड आता है, ये इसको हम लगाना बताएंगे आपको। हेमिंग गाइड लगाने के लिए पहले जिगजैग का फुट लगा रहेगा इसमें, और हल्का से ये स्क्रू जो है लूज करेंगे। लूज करने के बाद इसमें ये हेमिंग का ये वाला पार्ट ये स्क्रू के गैप में जाएगा यहाँ पे। तो हेमिंग गाइड को इस तरह रखना है। इसके अंदर जाने के बाद इसको टाइट कर देंगे, ये इसके साथ अटैच हो जाएगा। कपड़े में यहाँ हेमिंग करने के लिए हम ये मशीन में लगाएंगे। कपड़े को इस तरह फोल्ड करना है, ये पीछे की साइड आ जाएगा, पीछे वाला कपड़ा ऐसे। ये इस ब्लैक गार्डर के थ्रू ये ऊपर वाला कपड़ा अटैच होके जाना चाहिए। पैटर्न में हम रखेंगे ई और इसमें ई और एफ में से आप कोई भी ले सकते हैं, ऊपर वाला चलेगा ई एफ में से। तो इसमें हम ले लेते हैं एफ, लेंथ 2 पे रहेगी। ये देखें इस तरह से ये स्टिच आएगा। सेम कलर को तो दिखाई भी नहीं देगा ये। इसमें बटन लगाने के लिए सबसे पहले इसमें लेंथ 0 रखना पड़ेगा। दूसरा एक इसमें एक स्क्वायर शेप में डार्निंग प्लेट आती है, वो भी हमारे पास अवेलेबल नहीं है इस मशीन की, तो इसलिए लेंथ 0 पर रखेंगे। सेलेक्ट रखेंगे बी। सेलेक्टर बी रखने के बाद इसको हाथ से चला के देखेंगे। बटन का लेफ्ट हैंड साइड का होल पहले आना चाहिए, फिर इसको स्टिच लेंथ को और सेलेक्टर को हम थोड़ा सी की तरफ करेंगे। हाथ से चला के देखा एक दो बार, फिर इसको प्रेस करेंगे सेलेक्टर को हल्के हल्के चलाने के बाद, उठा के आगे किया, देन फिर नीचे के 2 होल आ जाएंगे। हल्का चलाने के बाद फिर सेलेक्टर बी कर दिया दोबारा, एक ही जगह पे लॉक हो जाएगा। ये देखिए ये बहुत पक्का बटन लग गया।
नेक्स्ट जो अटैचमेंट है इसका, ये पीको का बताएंगे। पहले पीको का अटैचमेंट इसमें सेपरेट आता था, ऊपर से लगा हुआ पार्ट। तो इसके लिए आपको सबसे पहले इसको निकालना पड़ेगा, जिगजैग फुट को। पीको फुट लगाने के बाद सिलेक्टर इसमें रहेगा सी, लेंथ रहेगी 2 पे। हल्का सा हाथ से चलाया, पहले कपड़ा एक किनारा खड़ा रखना है इसके आगे। ये देखिए, इसमें इस तरह पीको हो जाएगी। नेक्स्ट इसमें बताएंगे एम्ब्रॉयडरी के लिए। एम्ब्रॉयडरी के लिए इसमें आपको सबसे पहले पीको का ये अटैचमेंट निकाल लेना। कोई फुट नहीं लगेगा इसमें, सब निकल जाएगा। लेंथ इसमें 0 करना है, पैटर्न करना है सी। एम्ब्रॉयडरी के लिए पहले फ्रेम में कपड़े आप लगा लेना। ये मैं आपको रफली आपको करके दिखा रहा हूँ। इसमें ये वाला पैटर्न नीचे जरूर करना है, बैक लीवर नीचे करने के बाद टाइट कपड़े पे ये जिगजैग चलेगा, हल्के हल्के चलाएंगे। ये मोनोग्रामिंग के लिए आपके काम आएगा। ये देखें, मोनोग्रामिंग के लिए इसमें आप अल्फ़ाबेट कोई भी बना सकते हैं। आज की वीडियो में आपको मैं इतना ही बताऊंगा, और आपको कुछ भी मॉडल के बारे में पता करना हो तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर दे रखा है। किसी भी कुछ को पूछना हो मशीन के बारे में वो पूछ सकता है। पेज को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको न्यू अपडेट मिलते रहें। और कुछ भी आपको पूछना हो तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके बताएं। थैंक यू।